जब आप बेबी को ठीक से बर्प नहीं करवाते हैं तब उसके पेट में गैस बन जाती है, जिसकी वजह से कोलिक होता है, बच्चा रोता रहता है, ठीक से नींद नहीं कर पाता, बार बार दूध निकालता है और सोने में भी दिक्कत होती है। तो सबसे पहले बर्पिंग कैसे करते हैं वो देखते हैं। एक टेक्निक है जिसमें आप बेबी को कंधे पे ले लीजिए, उसका पेट अच्छे से दबे ऐसे करें, एक हाथ से कप बना के उसको अच्छे से पैट करें, मिनिमम 10 to 15 मिनट तक ऐसे बर्प करते रहिए। सेकेंड टेक्निक है, आप उसको गोदी में बिठा दीजिए, एक हाथ से आगे से सपोर्ट कीजिए इसको और पीछे से पैट कीजिए। और थर्ड टेक्निक है कि आप उसे लैप पे लेटा के जैसे उसको पेट दबे वैसे करके पीछे से पैट कर सकते हैं। मिनिमम 10 to 15 मिनट तक बर्प करवाइए, जिससे बेबी को गैस की तकलीफ कम रहेगी और बच्चा अच्छे से सो पाएगा।